क्या आपने कभी सोचा है कि स्नीजिंग क्यों होती है और क्या यह हमारे शारीरिक स्वास्थ्य के लिए महत्वपूर्ण है? तो तैयार रहें, क्योंकि हम इसको जानने वाले हैं। स्नीजिंग के कारण। नंबर 1, धूल, मिट्टी या अन्य अदृश्य कण जब नाक में पहुंचते हैं तो यह स्नीज का कारण बनते हैं। नंबर 2, एलर्जीज, पोलिन, कीटाणु या खाने के पदार्थों के प्रति एलर्जी भी स्नीजिंग करा सकती है। नंबर 3, इन्फेक्शन, वायरस या बैक्टीरिया के कारण होने वाले संक्रमण में भी स्नीजिंग हो सकती है। जब इरिटेंट नाक में पहुंचता है तो सेंसरी रिसीवर्स नाक के अंदर उसे महसूस करते हैं। इन सेंसरी रिसीवर्स से आए सिग्नल्स ब्रेन को भेजे जाते हैं और वह छींकने के कारण को समझता है। ब्रेन विभिन्न मांसपेशियों को संकेत देता है छींकना है। मांसपेशियां मिलकर काम करती हैं जिससे हम अचानक वायु को नाक से बाहर निकाल दें। छींक आना से बचाव। स्वच्छता और हाथ से हाइजीन। स्नीज के बाद अपने हाथों को धोएं और हाथों से अपने आंखों, नाक और मुंह को न छुएं। मास्क पहनें। यदि आप संक्रमित हैं या स्नीज करने की संभावना है तो मास्क पहनें।